बहुत ज़्यादा सारी सब्ज़ियाँ इवन इन्नियाँ महंगियाँ हो गया, जिदा हुण मैनूं बेल पेपर्स खाण दा बहुत शौक है, ब्रोकली या आइसबर्ग खाण दा बहुत शौक है, ये सारियाँ इन्नियाँ महंगियाँ हो गया, लगभग 60-70 रुपए एक पीस मिलता है। सो बहुत औखा होया पिया। सेल ते बहुत फर्क है जी, जहाँ 50 किलो बिकता था 10 किलो बिकना मुश्किल हो गया जी। बहुत मुश्किल हो गया सर, हमारे तो ये इतना मुश्किल हो गया कि टमाटर लेना भी ये लगता है कि मतलब लें कि ना लें, क्या करें। पंजाब सरकार वालों मेरा कार मेरा नाम स्कीम तहत लाल लकीर अधीन आंदे घरां च रहंदे लोकां नूं मालकी हक देण दा फैसला कीता गया है। तो ऐसी ये फैसला कीता है कि पिंडा ते शहरां दे लाल लैन दे अंदर लाल डोरे दे अंदर जिन्ने घर है पुरानी आबादी है जिहड़ी पिंड दी ओह जिहड़ा जिथे बैठा है ओहदे नाम करांगे। पिंडा तक ही सीमित सी, इहनूं असीं शहरां विच भी कर दिता है। चाहे कोई किसान है चाहे कोई है, उन्होंने नाम उन्होंने घर नहीं है क्योंकि वो लाल डोरे के अंदर है, ऐसी उस उन्होंने नाम कर रहे हैं। ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਭਲਾਈ ਲਈ ਵਚਨਬੱਧ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ। ਲਗਾਤਾਰ ਤੇਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਵਧਰੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਹੈਗਾ 35 ਪੈਸੇ ਦਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜੋ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਹੈ ਦਾਲਾਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਦੀ ਜਾਂ ਰਾਸ਼ਨ ਦੀ ਉਹ ਵੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਬਜ਼ੀ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੋਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਰੇਟ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਧੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਟਮਾਟਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਹਦਾ ਰੰਗ ਲਾਲ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਵੀ ਲਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੇ 40 ਰੁਪਏ ਇਹ ਵੱਧ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਪਿਛਲੇ ਲਗਭਗ 15-20 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਲੋਕ ਖਰੀਦਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਸਬਜ਼ੀ 'ਚ ਪੈਣ ਵਾਲੀ ਇਹ ਆਈਟਮ ਹੈਗੀ ਆ। ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਖੜੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੈਲੋ ਮੈਡਮ। ਹੈਲੋ। ਸਬਜ਼ੀ ਲੈਣ ਆਏ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ। ਸ਼ਿਮਲਾ ਮਿਰਚ ਮੈਡਮ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਗਈ, ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ? ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਰੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਈਵਨ ਇੰਨੀਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਬੈਲ ਪੈਪਰਸ ਖਾਣ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ, ਬ੍ਰੋਕਲੀ ਜਾਂ ਆਈਸਬਰਗ ਖਾਣ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਂਕ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਇੰਨੀਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਲਗਭਗ 60-70 ਰੁਪਏ ਇੱਕ ਪੀਸ ਮਿਲਦਾ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਖਾਣ। ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਮੰਨਦੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ? ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੀ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੇ ਤੇਲ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਵਧੇ ਆ, ਟ੍ਰਿਪਲ ਫਿਗਰ ਟੱਚ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਸ਼ਿਮਲਾ ਤੋਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਜਾਂ ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਇੰਪੋਰਟ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਸੀਜ਼ਨਲ ਵੈਜੀਟੇਬਲਸ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਖਾਂਦੇ ਨਹੀਂ, ਗੋਭੀ ਸਿਰਫ ਸਰਦੀਆਂ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਪਰ ਆਪਾਂ ਗਰਮੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਖਾਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ। ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਵਧੇ ਆ, 30-40 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਹਰ ਸਬਜ਼ੀ ਵਧੀ ਆ। ਫਿਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਜਟ ਆਪਣਾ ਤੁਸੀਂ ਬੈਲੈਂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ, ਦਾਲਾਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਦਾਲਾਂ ਵੀ ਇੰਨੀਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ, ਸਬਜ਼ੀ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਵੀ ਇੰਨੀ ਮਹਿੰਗੀਆਂ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਲਈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਨੋਰਮਲ ਲਾਈਫ ਵੀ ਜੀਣਾ। ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਬਾਹਰ ਖਾਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਨਾਲੋਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਘਰ ਵੀ ਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਤੇਲ ਦਾ ਆਪਾਂ ਮੈਡਮ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 25 ਰੁਪਏ ਦੇ ਤਕਰੀਬਨ ਲੀਟਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਰਾਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋਣ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਊਗਾ, ਆਖਿਰ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਕੀ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਇਹੀ ਕੁਝ ਸੋਚ ਕੇ ਵੋਟ ਪਾਈ ਸੀ ਤੁਸੀਂ? ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਇੰਨੀ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ, ਫਾਰਮਰ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਫਾਰਮਿੰਗ ਸਾਡੀ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਐਟ ਸਟੇਕ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਕਰੋਪਸ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਆਉਣੇ ਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਣਾ। ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੀਂਗ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਧਰਤੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਾਰਮਿੰਗ ਲਈ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹੀ ਚਾਹਵਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਆਏ ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਏ, ਐਟਲੀਸਟ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਐਟਲੀਸਟ ਖਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਫਿਰ ਹੀ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅੰਨਦਾਤਾ ਮੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਕੀ ਮੈਡਮ ਵਰਕਿੰਗ ਵੂਮੈਨ ਹੋ ਜਾਂ ਹਾਊਸ ਵਾਈਫ ਹੋ? ਹਾਂਜੀ, ਆਈ ਐਮ ਵਰਕਿੰਗ ਵੂਮੈਨ, ਆਈ ਰਨ ਮਾਈ ਓਨ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਹੈਗਾ ਇਸ ਵਕਤ, ਮਤਲਬ ਕਸਟਮਰ ਵਗੈਰਾ ਆਉਂਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਸੇਲ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਸੇਲ ਵੀ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰਨੀ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼। ਇਨਫੈਕਟ ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਟ੍ਰੈਂਡ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਫੀਲਡ ਹੈ ਉਹ ਬਾਹਰ ਭੇਜਦਾ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਸੋ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਵਧੀਆ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਦੁੱਖ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਬਟ ਕੋਈ ਹੁਣ ਹੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਨਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਇੰਨੀ ਹੋ ਗਈ ਡਿਊਰਿੰਗ ਕੋਵਿਡ, ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਨਾ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਨਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੈਕਟਰ ਸਾਰੇ ਸੈਕਟਰਸ 'ਤੇ ਫਰਕ ਪਿਆ, ਮੈਡੀਕਲ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ, ਹੋਸਪਿਟਲਸ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਸੈਕਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ ਇਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੋਏ ਹਰ ਇੱਕ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਲੇਡੀਜ਼ ਹੋ, ਬੀਂਗ ਏ ਲੇਡੀ, ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਦਾ ਬਜਟ ਵੀ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਬਾਹਰ ਦੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਵੀ ਦੇਖਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉੱਪਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੈਗਾ ਉਹ ਵੀ ਫੈਸਟੀਵਲ ਦਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਵਕਤ।
मैं सरकार नूं यही दरख्वास्त करूँगी कि थोड़ा जा एक नॉर्मल लोग दे जिंदगी दे वल ध्यान देन, जो जिंदगी दे विच सब तो जरूरी चीज़ां है, रोटी कपड़ा मकान, ये तिना चीज़ां दी ही जे नसैसिटी पूरी कर देन होर कुछ नहीं चाहिए, एक आम इंसान खुश है उहदे च। ठीक है जी, शुक्रिया गलबात करने वास्ते मैडम, बहुत बहुत। ये हमारे साथ भैया जी खड़े हैं, ये किड़ी किड़ी सब्जियां महंगी हुई हैं जिहड़ियां लोंग रन तो आ रही है जां आम जो खेतों चो आंदियां वह भी महंगी हुई हैं? महंगी है भाजी, आलू आज 40 रुपए किलो हो गया जी, गोभी देख लो 20 रुपए होंगी थी, 80 रुपए किलो, 60 रुपए किलो गोभी हो गई है। सेल ते फर्क पिया थोड़ा बहुत? सेल ते बहुत फर्क है जी, जहाँ 50 किलो बिकता था 10 किलो बिकना मुश्किल हो गया जी। अच्छा, तो जिहड़े लोग किलो लेंदे से अद्धा किलो तो आ गए होने? भाईया भाईया ते आ गए। हाँ जी, की वजह बनती है इसकी? भाजी जी बारिश वरिश हुई ना, इस करके सब्जियां खराब हो गई काफ़ी कर, इस करके बहुत ज़्यादा फर्क है। जो इस समय 10 रुपए किलो होती थी गोभी, देख लो 50-60 रुपए किलो थोक रेट आ रही। लेडीज आके फिर लड़ दिया ने भी, अज इन्ना रेट से कल इन्ना हो गया बहुत, कहती भैया मैं तो गली से 30 रुपए किलो अगले हफ्ते ली थी, अज 60 रुपए किलो कर दिते। तो दुकानदारों का भी ये कहना है कि उन्होंने सेल के उत्ते काफ़ी फर्क पाया, जो लोग जी कंजप्शन हैगी हो गई घट हो गई हैगी। इतने एक सज्जन होर, हाँ जी, क्या नाम है? सर मेरा नरेंद्र राणा है। मेरा नरेंद्र जी, क्या काम करते हो? सर मेरा अपना होटल है। अच्छा, खुद ही सब्जी लेते हो? हाँ जी सर। क्या फर्क देख रहे हो थोड़े दिनों में? एक्चुअली टमाटर का रेट देख रहा, कुछ महीने पहले 30 रुपये किलो टमाटर था, अभी टमाटर 80 रुपये किलो हो गया। तो हमारे तो देखो परमानेंट ग्राहक है हमारे, तो एक्चुअली ये कि हम अपने ग्राहकों को नहीं कर सकते ना कि मतलब रेट वोट का, तो इतना महंगा हो गया सर, मटर से लेके शिमला मिर्च से लेके, शिमला मिर्च भी 180-190 रुपये किलो है सर। क्या फूड में क्या बनाते हो? फ्रूट में सर वेजिटेबल वगैरह होता है हमारा, ज़्यादातर यही चलता है वेजिटेबल रेस्टोरेंट। फिर तो मुश्किल हो गया होगा जेब को संभालना? बहुत मुश्किल हो गया सर हमारे तो, ये इतना मुश्किल हो गया कि टमाटर लेना भी ये लगता है कि मतलब लें कि ना लें, क्या करें। क्या लगता है आने वाले दिनों में बढ़ेगा? और सर एक्चुअली तो यही लग रहा है कि बढ़ेगा रेट अभी भी बहुत ज़्यादा। सो सारे लोग परेशान है समाज का, हर एक वर्ग, क्योंकि जी सब्जी है हर एक ने खरीद के खानी हैगी, चाहे फ्रूट है चाहे सब्जी है, हर एक घर दिन सस्ती हैगी है। किसी भी चीज़ में ले लीए, जो सैलड ले लीए, चाहे खीरा हैगा, चाहे जिन्या भी चीज़ा पईया है, तुसी देख सकते हो कि इन्हां दे विच कुछ ना कुछ रेट की बढ़ोतरी हुई है। तो कुछ जिहड़ियां दूरों आने वाली सब्जियां है जिवें शिमला मिर्च हैगे जां टमाटर हैगे ने जां ब्रोकली हैगी है जां कुछ होर इस तरह दियां आइटमां हैगियां ने, उन्हां दे विच भी बहुत ज़्यादा फर्क है जिहड़ा रेट डिफरेंस है देखने को मिल रहा है। फिलहाल अजे तक जिहड़े तेल दे भाअ हैगे ने उह वध रहे ने, अज भी वधिया हैगा। अज की आप मोहाली की गल करिए 110 तो पार हो चुके हैं पर लीटर पेट्रोल का रेट, तो चंडीगढ़ की गल करिए 103.88 रुपए पर लीटर चंडीगढ़ पेट्रोल का रेट है। सो महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है, सरकार कुछ सोचने की बजाय फेस्टिवल सीजन के जिस तरह की इनक्रीज ये इन रेटों के हो रही है, और यह लग रहा है कि जो दुकाना है लोग है जिन्होंने उम्मीद होंगी है कि फेस्टिवल सीजन के जेबा कुछ ना कुछ आएगा, भी वो सारिया उम्मीदा उत्ते इस वक्त सरकार पानी फेर रही है। कैमरामैन सोनी दे नाल सुशील गर्चा, दैनिक सवेरा मोहाली। अलीशा बेगम, एक औरत दा दुख एक औरत ही समझ सकती है, रूहानी अते काली शक्तियां दी मालकन, दुनिया दा सब तो चमत्कारी इल्म मेरे कोल है, मेरे कीते नूं कोई कट नहीं सकदा। काला इल्म करना अते तोड़ना हर एक दे बस दी गल नहीं। परेशानी जिवें लव मैरिज, पति पत्नी च झगड़ा, सौतन दुश्मन तो छुटकारा, तलाक केस, बुरे सपने, विदेश यात्रा, बुरी संगत जां नशा छुड़ाना, बीमारी च दवा ना लगना, वशीकरण इक सच्चाई है, वशीकरण करवाओ, मन चाह प्यार पाओ। की तुहाडी किस्मत च लॉटरी दा योग है जां नहीं, सच्चाई जानो, लॉटरी नंबर पाओ, भावें 649 होवे जां लोटो मैक्स, 11 घंटे च करवाओ हर परेशानी दा हल घर बैठे, अष्टाम पेपर ते लिख के लवो कम दी गारंटी, कहने तो बाहर है तुरंत संपर्क करो, तुहाडी हर गल गुप्त रखी जाएगी। अलीशा बेगम। वर्ल्ड फेमस बाबा सलीम खान, 21 बार गोल्ड मेडलिस्ट, सारियां थावां तो निराश अते मायूस होने वाले, एक बार फोन जरूर करो, जिवें चाहोगे ओवें होएगा। इट्स माय प्रॉमिस, इमीडिएटली रिजल्ट, ओपन चैलेंज, इल्मा दे माहिर, ए टू जेड समस्यावां दा फोन ते घर बैठे करवाओ हल, वशीकरण अते मुठ करनी, लव मैरिज, सौतन अते दुश्मन तो छुटकारा, पक्का काम पक्का हल, 101% गारंटी, अष्टाम पेपर समेत, सब तो पहला काम करन दा वादा, नौकरी, प्रमोशन, कारोबार च परेशानी, घर च झगड़ा, कोर्ट केस, तलाक, प्रॉपर्टी झगड़ा, पति पत्नी चनबन, जा दुटोना, मनमोहनी वशीकरण करवाओ, जा तुड़वाओ, रुसे नूं मनाओ, हुणे कॉल करो बाबा सलीम खान 98199-37467।